तो हम बात कर लेते हैं चाय पत्ती की खाद के फायदे क्या क्या आपके पौधों को मिलने वाले हैं। तो देखिए, चाय पत्ती में 4.4% नाइट्रोजन, 0.24% फॉस्फोरस और 0.25% पोटेशियम होता है। पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए जो तीनों मैक्रोन्यूट्रिएंट पौधे को रिक्वायर्ड होते हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम, वो तीनों ही चाय पत्ती में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये एक तरह से संतुलित एनपीके खाद की तरह भी काम करता है। इसके अलावा चाय पत्ती में टेनिन नाम का एसिड होता है जो कि पौधों को बीमारियों से लड़ने की क्षमता देता है। तो आपके पौधे की जो इम्यूनिटी है उसको बढ़ाने का काम भी चाय पत्ती की खाद करती है। इसके अलावा दोस्तों, चाय पत्ती की खाद मिट्टी